नमस्कार दोस्तों, मैं मिस्टर विद्यासागर मैं आप लोगों के सामने एक बहुत ही बेहतरीन सिरप लेके आया हूँ, जिसे वीई कंपनी से तैयार करती है। इस सिरप का नाम कोस्कोपिन पेडिक। यह पेडिक बच्चे के लिए बहुत ही बेहतरीन खांसी और जुकाम में काम करती है, क्योंकि कई ऐसे पेशेंट को हम लोगों ने दिया है और प्रिस्क्राइब किया है कि लोग जैसे कि आप यूज किए हैं, एडवाइस के यूज किए हैं और बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट आई है। मुझे विश्वास है इस पर और आप लोग भी इसे यूज करें। एक बार अपने पर्सनल डॉक्टर से मिल करके, जो पेडिट्रिशियन डॉक्टर होंगे, उनसे आप सलाह लेकर ही इस सिरप को यूज करें और बहुत ही आसानी से मार्केट में अवेलेबल है। थैंक यू।